Hello friends, welcome back to my channel Craftswine. Please subscribe our channel and press the bell icon for latest update. Thank you.
जैसे मैं चिपका रही हूँ वैसे ही चिपका देंगे। जब टेप अच्छी तरह से दोनों तरफ चिपक जाए उसके बाद एक ब्रश में से पानी लेके दोनों तरफ डैब पीछे से डैब करेंगे जिससे उसकी चिपचिपाहट दूर हो जाए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक शेयर कर दो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।